तो गाइस, आज मैं कॉन्टिनेंटल GT 650 के 3 ऐसे एग्जॉस्ट बताने जा रहा हूँ जिसका साउंड सुनकर आपका पूरा का पूरा दिमाग हिल जाएगा। तो नंबर 3 पे आता है RRP। तो सबसे पहले इसका साउंड सुनते हैं। नंबर 2 पे आता है SSP। तो अब इसका साउंड भी सुनते हैं। लास्ट वाला एग्जॉस्ट सुनने के लिए लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो नंबर 1 पे आता है AEW एग्जॉस्ट। तो इसका साउंड भी सुनते हैं।